तो दोस्तों हम आज आपको एक ऐसी जगह लेकर के चल रहे हैं जहाँ पर एक बीमारी है जो पुरानी से पुरानी बीमारी है, वो जड़ से खत्म हो जाएगी। आइए उस बीमारी के बारे में और उस स्थान के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं नागौर जिले के परबतसर विधानसभा क्षेत्र के जंजिला ग्राम में, और जंजिला ग्राम से थोड़ा सा बाहर चिताई रास्ते पे जो कच्चा रास्ता जाता है जंजिला से, उस कच्चे रास्ते पर श्री रेवत बाबा का जो मंदिर है, और रेवत बाबा का मंदिर बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है। इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे। तो आइए आपको ले चलते हैं मंदिर में, और मंदिर का जो नज़ारा है वो आपको दिखाते हैं। आपको ले चलते हैं मंदिर के अंदर, और मंदिर में जो रेवत बाबा के दर्शन करवाते हैं, और यहाँ की जो विशेषताएं हैं आप सुनोगे तो आप खुद भी ऐसा ताजुब करोगे कि ऐसा भी कहीं होता है क्या। तो आइए दोस्तों चलते हैं अंदर, मंदिर के अंदर, और यहाँ का मंदिर के अंदर का आपको पूरा नज़ारा दिखाते हैं। हम पहुंच चुके हैं रेवत बाबा के मंदिर के सामने, और ये रेवत बाबा का मंदिर है। और यहाँ जो कितनी भी पुरानी जो है खांसी हो, बड़ी से बड़ी खांसी है, उसका यहाँ पर इलाज होता है, वो भी बिना किसी दवाई के। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे जो है नारियल का प्रसाद चढ़ाना है आपको, और यहाँ पे आकर के आपको फेरी लगाने मात्र से बड़ी से बड़ी खांसी जिसका कोई डॉक्टर इलाज नहीं कर पाता, वो इलाज यहाँ पर होता है। तो दोस्तों हम यहाँ के जो यहाँ पे जो सेवा वगैरह करते हैं उनसे जो यहाँ की पूरी जानकारी लेते हैं कि किस प्रकार यहाँ पे लोग आते हैं, और कितने मतलब साल भर में तकरीबन कितने श्रद्धालु यहाँ पर पहुँचते हैं, और लोगों का यहाँ पर कितनी आस्था है। मैं भी एक बार छोटा था उस समय यहाँ पर आया था, क्योंकि मुझे भी जो बहुत बड़ी खांसी हो गई थी, कहते हैं ना थोत्ती खांसी, जिसको थोत्ती खांसी बोलते हैं। तो डॉक्टरों से बहुत दवाई ली, लेकिन फिर भी तैयार नहीं हुआ। उसके बाद जब मुझे बताया गया कि ये जो जंजिला ग्राम से जो चिताई रास्ता जाता है, चिताई का जो सीधा कच्चा रास्ता जाता है, उस रास्ते के ऊपर रेवत बाबा का मंदिर बना हुआ, और इसका यहाँ का जो एक जो नाडी बनी हुई है, इस नाडी को रेवत नाडा कहते हैं। तो रेवत नाडा के अंदर रेवत बाबा का मंदिर है, और रेवत बाबा के मंदिर में जाओ और वहाँ जा कर के फेरी लगानी है। तो मैं यहाँ पे आया, और यहाँ पे मैंने फेरी लगाई, 7 फेरी लगाई, और 7 फेरी लगाने के बाद मेरी खांसी पता नहीं कहाँ चली गई। बहुत बड़ा मतलब यहाँ पर हम कह सकते हैं
चमत्कार है, बहुत बड़ा चमत्कार यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जब आप यहाँ पे आएंगे। और आपके किसी भी प्रकार की खांसी है तो ज़रूर आइए, किसी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, डॉक्टर की दवाओं से आप तैयार नहीं होंगे, लेकिन रेवत बाबा का ऐसा चमत्कार है कि आप यहाँ पर आपके किसी भी प्रकार की जो खांसी है उससे आप जो है तैयार हो जाएंगे। तो आपको मैं ये जानकारी देता हूँ, यहाँ पे जो पहले एक क्या हुआ था, ये खेजड़ा है और ये खेजड़े के पास में यहाँ पर एक पुराने समय में एक जड़ होती थी और उस जड़ के नीचे से हम लोग निकलते थे। और वर्तमान समय में ये इस जो खेजड़ा है, इस खेजड़े के चारों तरफ से इधर से हम जो फेरी लगा करके यहाँ पे जो 7 फेरी लगानी होती है और 7 बार आप आकर के यहाँ पे फेरी लगा दी आपने तो किसी भी प्रकार की जो खांसी है वो बिल्कुल पूरी तरह से एकदम तैयार हो जाएगी। इसी मंदिर परिसर में ये जो रेवत नाडा है, रेवत नाडा में ये जो बकरी चराते हैं, बकरी चराने वाले जो गवाले हैं, इनसे गवाले से मैं आपकी बात करवाता हूँ कि यहाँ का जो चमत्कार कैसा है। तो आइए हम जो बात करते हैं इनसे। थाको नाम का ही है बिहारी जी। बिहारी जी, ओ जी अठा को चमत्कार कतीक साल पुरानो है? खासा पुरानो है साहब। तो अटे कई कई चीज को इलाज हुए? धांसी को हुआ और दूसरे को नहीं हुए। अच्छा, धांसी कती हूँ बड़ी हुए, बड़ी हो जावे वो बोली टाबरा के अपना आप इलाज हुए। थाको गांव किसो है? जंजीलो। और अटे जी कताक आदमी आवे साल भर के मायने? बहुत आवे, घणे आवे, घणी दूर का आवे। आलियोवार जो 6000 नारियल तोड़ियो, अगरबत्ती तोड़ियो और जाओ फेरी दीजियो 7। अच्छा, फेरी ई खेजड़ी के लगानी? हाँ, ई खेजड़ी के साहब। तो ताकि उम्र कितनी होगी? हमारी 60-70 साल की होगी। तो 60-70 साल हुई वही चमत्कार है? वही चमत्कार है। भोपा जी यहाँ पहले सेवा करता है, वे खत्म होगा। अब सेवा पकड़ी को नहीं, वो भेरू ये लाई पूछ वारो करे। हाँ बेटे भेरू जी के जाता टू भावार आलियोवार है तो बुआरो काटे शाम सुबह अगरबत्ती कर दिए बस। और ब्राह्मण राख छोड़ा है, दीतवार का दीतवार आवे और फेरी दीजियो और जाओ। इलाज वही है बाबा को तो। अच्छा, तो बाबा वो मंदिर कासा पुरानो ओ तो बाद में नयो बनेड़ो है? तो बाहर बनियो समाधि है। अच्छा, आ समाधि है? हाँ, बाबा की समाधि है। यूं कोई फेरी दियो और 7 फेरी दियो, जाओ नमस्कार करो बाबा मारी झांसी मेट कर। अच्छा, तो धांसी अगर किया न की हुए तो कोई दवाई लेवा की जरूरत थोड़ी पड़े पचे? हाँ, कोई जरूरत को नहीं, वो अपना मेट करी 7 दिन में ठा पड़ जाए ना। अच्छा, 7 दिन फेरी लगानी पड़े? 7 फेरी लगा दियो, 7 दिन में फेरी लगा दियो। 6000 आका उछाल दियो, नारियल उछाल दियो बस, और की नहीं है। झंझिला का हो आप? झंझिला लोहारा का। झंझिला का लोहारा का है। आऊँ बात करावा थाने तो अठा को कहीं चमत्कार है अटे जिया रेवत बाबा के? रेवत बाबा का है कोई धांसी फांसी को सब है चमत्कार है। धांसी चाले कोई नेड़ा आता देखा आटा आवे फेंक दे बाने। हाँ, देखा कि धांसी रुक जावे। हाँ, देखा ये कि पूजा करवा ले कोई रखो आदमी। हाँ, और तो सहायता करवा करो रेवत बाबा की। अच्छा, थाको गाँव किसो है? माँ गाँव जंजीलो है। थाको नाम कहीं है? माँ गाँव नाम अब्दुल शकूर है। अच्छा, अब्दुल शकूर जी। हाँ, तो आप जो अटैक कति साल जो छड़े वगैरह चरा वो? मैं तो दिल में रखे दिन होते ही रहा। कति साल होगी आपकी उम्र? होगी 70 साल की। 70 साल होगी? हाँ। और 70 साल में आप अटैक कतार लोगन देखिए जगह खांसी हूँ तैयार होगा? दुनिया भर का हुआ आवे तो कोई ये खाली खुले कम जावे। तो अब आप जो अटे छाड़ी वगैरह अठे ही चराओ कटे? बारे माँ अटे चरावा नेड़ा आता। और जो बाबा के बाहर कुछ जिया अटे विकास वगैरह हुई है तो मंदिर वगैरह और अटे पेड़ पौधा एक कौन लगवाया है? गांव का लगवाया है। हाँ। गांव का की मेहरबानी है, गांव का लगवाया लोग बाग। तो बाबा के जिया रेवत बाबा का नाडा को पाइतन कतो का आइडियो है 20 बीघा 30 बीघा 40 बीघा है के? हाँ 40 बीघा है। तो थाका परिवार में कोई का जिया धांसी हुई करी तो अटे लिया कर कोई ने? हाँ लिया साल माँ का बयान हुई, बाकी थोड़े बेलन हुई। हाँ, लिया जगह धांसी रुकी है डाक आते ही खा भी लगी है। तो अटे धांसी वाला ने कोई नहीं लिया, डॉक्टर ने दिखा भाई जरूरी को नहीं? हाँ, डॉक्टर जरूरी को नहीं है, कोई डॉक्टर की दवाई जरूरी नहीं है।
आप लाओ दूध बाबा के भेज देवो ऐसे जाओ देखो दाने नाखो प्रसाद छोड़ो बस मतलब। ए हाँ आपने जंजीला का अब्दुल शकूर जी और ए अपन बताया कि अटा आवे ने जगह हर आदमी की अगर किसी भी प्रकार की कोई भी प्रकार की अगर धांसी हुए तो बात धांसी अटा आया हूँ बिल्कुल तैयार हो जावे। डॉक्टर कन जाबा की जरूरी को नहीं अटा आएगा एक बाद में डॉक्टर कन जाबा की जरूरत ही को नहीं पड़े। और अटा को वास्तव में परिचय है और इको साक्षात उदाहरण मैं भी हूँ क्योंकि मारे भी मैं छोटो टाबर हो जी टाइम मारे भी धांसी हुई तो मैं भी अटा आयो और अटा आर फेरी लगाई 7 बार फेरी लगाई। तो एक चीज़ मैंने बताओ कि अटा जी फेरी कौन सा वार ने लाग्या करें? हर बार की लागे दीतवार की ज़्यादा लागे। अच्छा दीतवार ने फेरी ज़्यादा लागे दीतवार की ज़्यादा मान्यता है अटा दीतवार की ज़्यादा मान्यता है तो अटे दीतवार को ज़्यादा मान्यता है और आप कद भी आ सको भी हैं तो लेकिन दीतवार की मान्यता ज़्यादा है कि दीतवार ना हो और अटा आर फेरी लगाओ और कोई भी प्रकार दीतवार के दिन मंदिर पूरे दिन खुलो रिया करे और दीतवार ना हो और आराम वो फेरी लगाओ। और कोई भी प्रकार की खांसी है कतई पुरानी धांसी है भी धांसी को इलाज अटे बिल्कुल निःशुल्क एक केवल रेवत बाबा का प्रसाद चढ़ावा मात्र हूँ और अटे फेरी लगावा मात्र हूँ। आपका अगर कियान की भी अगर खांसी है तो वह खांसी चली जाए। तो ये मंदिर है रेवत बाबा का जो मुख्य मंदिर है वो वहाँ पर है और वहाँ पर पानी भरने की वजह से यहाँ पे मंदिर बनाया गया है क्योंकि वहाँ पे बारिश के मौसम में ये जो नाडी वगैरह भर जाती है नाडा तो इसलिए यहाँ पर ये मंदिर बनाया गया है। तो आइए हम आपको मंदिर में दर्शन करवाते हैं। दोस्तों ये मंदिर परिसर में ये धर्मशाला बनी हुई है। यहाँ पर जो बाहर से अगर श्रद्धालु आते हैं जिनके खांसी जो पुरानी से पुरानी जो खांसी है वो तैयार हो जाती है उसके बाद यहाँ पर जो चढ़ावा चढ़ाते हैं या प्रसादी करते हैं उनके लिए रुकने के लिए बैठने यहाँ पर व्यवस्था है। भोजन बनाना है या यहाँ पर अगर रात में रुकते हैं तो रात में रुकने के लिए भी पूरी व्यवस्था है। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। जय श्री रेवत बाबा की।